तो गूगल में सर्च करें तो मेर शाह LIY के नाम से आपको ये लोकेशन मिल जाएगी, दरबार मीर शाह। ये 2 पॉइंट आपके सामने शो होंगे गूगल में। तो ये है डेरा गाजी खान से 30 किलोमीटर के फासले में मेर शाह LIY के नाम से। अगर आप गूगल पे सर्च करो, असली नेम मीर शाह अली भी है या मीर अली शाह भी नाम है, इसके बारे में कुछ नहीं पता मुझे। गूगल से इन्फॉर्मेशन थोड़ी बहुत मैंने इकट्ठा की है। और इधर हम गए हुए थे फ़ोटोग्राफी करने फर्स्ट टाइम। तो अगर आपको इस जगह के बारे में कुछ पता है तो कमेंट्स में मुझसे बता सकते हैं। कुछ शॉर्ट्स लिए थे, सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना।